कौन सर्वाइव कर पाएगा कौन नहीं। उसकी हालत बेचारी की बहुत गंभीर थी, बच्चा पेट में मरा हुआ था कई दिन से। इसके पेट में इन्फेक्शन है ना। हाँ, इसको तो कुछ इधर नहीं से है। बनाओ, इधर से। देखो भाई, इसके ना पेट में इन्फेक्शन है, तो डॉक्टर साहब इसके ड्रिप लगाएंगे आज। अभी तो फिलहाल दिखा लगा दो, रहे मेरी हैं। भी शक्ल दिखा दो थोड़ा सा। हाँ। वैसे तो सब परिचित हैं तो जितने अभी तो ड्रिप लगा रहे हैं, कल भी लगाओ डॉक्टर साहब। कोशिश करेंगे। तो डॉक्टर साहब के ड्रिप के पैसे 500 रुपये होते हैं। डॉक्टर साहब छोड़ते तो नहीं है, पर उधार कर लेते ओ हैं। भैया 600 रुपये, 500 मत बताया करो। चलो जो भी है, और ये सब वही मेरे ग्रुप से आते हैं जो मेरे साथी मेरी मदद करते हैं, और ये ठीक हो जाएगी। इसका भी हल्की इन्फेक्शन है, ठीक हो जाएगा इसका।